सर्दियों में बकरी का दूध वाला जो बाजरा बनाते हैं वह कैसे बनाते हैं मैं आपको शॉर्ट सी वीडियो में आपको बताता हूँ। शॉर्ट करके आपको चाहिए क्या चीज़ें, बाजरा चाहिए और बकरी का दूध चाहिए और साथ आपको चाहिए जी देसी अंडे चाहिए आपको। बकरी कौन सी हो, बकरी जंगली बकरी हो जो बाहर चरती हो, उनका दूध आपने लेना है। अहम बात कि मेरे बिहाफ पे कोई बंदा किसी बंदे को पैसे ना दे, यार मैं इस नुस्खे के आपको बना के दे रहा हूँ जो पैसे दे। मेरे भाई मैंने आज तक किसी बंदे से कोई पैसे नहीं लिए, ना मैंने नुस्खा बना के दिया। जो भी इल्म होगा इंशाल्लाह इसी आईडी के ऊपर अपलोड किया जाएगा। इंशाल्लाह खुद भी बचें और लोगों को बचाएं। किसी किस्म का किसी बंदे को पैसे नहीं देने, मैं आपको वार्निंग कर रहा हूँ। ये मेरी आईडी है, इसको फॉलो करें। और मेरा इतना हक तो बनता नहीं यार कि मेरी जो वीडियो है इसको लाइक कर दें, मेरी आईडी को फॉलो कर दें। कर दें यार फॉलो, आपको कुछ भी नहीं जाएगा, बटन हाथ लगाना है और फॉलो हो जाएगा। अगर आपको जंगली बकरी, जिस तरह ये मैंने पिक्चर भी साथ लगाई, इस तरह के जो हमारे भाई होते हैं बकरवाल, इनके पास बकरी होती है, उनका दूध आपको नहीं मिलता तो मेरे भाई आपको जो बकरी मिलती है आप उसका दूध ले लें। वो नहीं मिलता तो फिर आप गाय भैंस का भी बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं, वो लास्ट ऑप्शन होते हैं। और अंडे आपको कौन से चाहिए? अंडे आपको चाहिए जी जो देसी अंडे होते हैं। देसी अंडे कौन से होते हैं? जो हमारे घरों में जो मुर्गियां पाली जाती हैं वो जो अंडे देती हैं। खास करके ऐसी जगह से प्रेफर करें जिनके साथ जो खुली शुली जगह हो, कीड़े मकोड़े खाने वाली मुर्गियां जो हो, उनके आपने अंडे लेने हैं। अगर वो नहीं मिलता तो फिर घरों में जो रखी होती है वो मिल जाए, वो भी ठीक है। अगर वो भी नहीं मिलते तो फिर आप लास्ट ऑप्शन होता है ये शेवर अंडे, उसकी आपने जर्दी डालनी है, सफेदी आपने नहीं डालनी। और मेरे भाई बाजरा आपने कौन सा लेना है? बाजरा जो घरों में होता है ना, ताज़ा फ्रेश बाजरा, वो आपने लेना है। अभी थोड़े दिनों में आ जाएगा बाजरा, आपने वो लेना है, खा कर चेक करना है, कड़वा बाजरा ना, वो आपने ले लेना है। और जो दुकानों से चीज़ लेके आते हैं ना, वो उसको अगर लेके आते हैं वो मेरे भाई आपने एक दफ़ा ला के आना है। जो होता है ना सिरके में डाल के आपने उसको अच्छी तरह धोना है, एक ढक्कन डाल के बाल्टी में डाल के उसको आपने अच्छी तरह धोना है। धोकर फिर आपने उसको खुश्क करना है। और मेरे भाई धूप में रखकर बाजरे को अच्छी तरह आपने खुश्क कर लेना, दाना खा के चेक करना है। अगर कुड़क हो रहा है तो समझ लिया आपको बाजरा रेडी है। फिर आपने इस तरह अच्छी कढ़ाई लेनी है और हल्की आंच पर इस तरह बाजरा डालना और डालकर आपने हल्का हल्का हलाता रहना है। हलाएंगे तो आपका जो बाजरा ना ये जलेगा नहीं, और दूध जो है ना आस्ता थोड़ी देर बाद ये कम होता जाएगा, खुश्क होता जाएगा। जब मुकम्मल खुश्क हो जाए, जब मुकम्मल खुश्क हो जाए, फिर आपने इसको उतार लेना। उतार के आपने किसी बर्तन में इसको बिछा लेना, बिछा कर अच्छी तरह खुश्क करके आपने किसी डब्बे में डाल के इसको सेव कर लेना। ये अपने को फिर सर्दियों के अंदर जब ज़्यादा सर्दी होगी फिर आपने इस्तेमाल करना है। कब फॉलो कर दें प्लीज़।